देखो यार, RX 100 एक ऐसी बाइक है जिन्होंने चलाया सिर्फ उन्हें मालूम है ये क्या मशीन है। क्योंकि यार जैसे ये बाइक दिखने में दुबली पतली है वैसे ये चलने के मामले में बिल्कुल भी नहीं है। और जस्ट अभी मैं जब इस बाइक के ऊपर रिसर्च कर रहा था तो देखो भाई मेरे को क्या पता चलता है। उस टाइम पे एक ऑर्गेनाइजर थे, नाम तो बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा, बट उनका ख्याल हमसे काफी ज्यादा मिलता था। अरे वही वाला ख्याल, मतलब बाइक दिखने में इतनी दुबली पतली और चलने में इतनी फास्ट। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने लिटरली ये चेक करने के लिए कि बाइक 100 सीसी की है या फिर नहीं, बाइक के इंजन को खोल डाला। मतलब समझ रहे हो ना भाई, ये कितनी बड़ी बात है। और एक बात, जब ये बाइक लॉन्च हुई थी तो इसकी प्राइस थी मात्र 19,800 रुपए। एंड लोग इस बाइक को खरीद के अपने घर पे रखे, ये खुद में ही एक बहुत बड़ी बात थी। क्योंकि उस टाइम के 19,000 रुपए अभी के टाइम के करीब 1 लाख रुपए के बराबर है। हाँ, ये चीज बहुत ऐसे जानता हूँ कि अभी जो आपके पास बाइक है वो 1 लाख रुपए से काफी महंगी